ये रहा हम लोगों का फ़ोन पोको। इस मोबाइल में प्रॉब्लम क्या हुआ था, कैमरा ख़राब हो गया था, कैमरा और साउंड काम नहीं कर रहा था। ठीक है, अभी देखो काम कर रहे हैं। ठीक है, सब एकदम सही काम कर रहा है। ठीक है, तो इसको कैसे ठीक किया, इसका थोड़ा सा कष्ट है, थोड़ा सा ट्रिक्स है। वो ट्रिक्स आपको यूज़ करना है तो दुकान में जाके 1500 2000 नहीं देना पड़ेगा। ठीक है, मैं इसको 300 से 500 रुपये लूँगा, बस बता दूँगा किस तरह से क्या करना है। आप ही लोग कर सकते हो, कंप्यूटर चाहिए बस। ठीक है, एक ट्रिक्स है, हो जाएगा। लिंक है